कौन कहता है हम उसके बिना मर जाएंगे। हम दरिया हैं, समंदर में उतर जाएंगे। वो तरस जाएंगी प्यार की एक बूंद के लिए। हम बादल हैं प्यार के, किसी और पे बरस जाएंगे। मेरा यही अंदाज। वैसे मैं दिल का बुरा नहीं हूँ, रही बात जुबान की तो कुछ लोग क्वेश्चन अपनी भाषा में करते हैं और मैं जवाब उन्हीं की भाषा में देता हूँ। वैसे हम मुंह नहीं लगना चाहते, वरना जवाब उसके एक एक बात के 100 है मेरे पास। तुम बदले तो कुछ नहीं, अगर हम बदले तो माहौल बदल देंगे। सत्य की राह पर चलने की प्रेरणा देने वाले विभीषण अगर देशद्रोही हो सकते हैं तो आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे। बजा दे कुछ। आग लगा देंगे उन खुशियों को जिनकी वजह से मुझे झुकना पड़े।